अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल मोंटेसरी लर्न विद फ़न। उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर आफियत से होंगे। वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपने नेक्स्ट लेटर की तरफ। इसकी फॉर्मेशन, इसके एक्शन, इसकी प्री राइटिंग और उसकी एक्टिविटी को जानते हैं इस वीडियो में। चलिए अब आप करें। नाउ योर टर्न। सेंसिटाइज योर हैंड। पहले आप अपने हाथ को सेंसिटाइज करें। एक हाथ वहां पे होल्ड करें ऐसे। चले टू फिंगर्स के साथ जी। क्या है ये? वो। दोबारा से करें। क्या है ये? दोबारा से करें। वंस अगेन। ब। अच्छा, इसका एक्शन क्या है? ब ब ब ब ब बैट। ब बैट। ब बैट। कैसे? ऐसे नीचे करें। ब बैट। ब बैट। ब ब ब ब ब ब ब। वेरी गुड। नहीं, आप खुद देखो। ये देखो कैसे लिखा हुआ मम्मा ने। ऐसे? हाँ जी, पहले सीधी लाइन ऐसे। अच्छा, अगर थोड़ा सा डिफिकल्ट है तो आप बच्चे के साथ हेल्प कर सकते हैं। क्या है ये? ब। चलें, इसके ऊपर फिंगर लगाएं और इसके अंदर कलर लगाएं। इसमें से ऐसे डिप करें। ये अभी ये पानी में डिप करें और यहाँ पे अच्छा यहाँ से ये लगाएं और ये लगाएं और लगाएं। सारे बैट के अंदर कलर लगाएं। हाँ, ऐसे। वेरी गुड जी। फिंगर से चलो, थंब से लगा लो। वेरी नाइस। क्या है ये? ब बैट। क्या है ये? बैट। ओके, गुड। बस जी। जी, इसमें कलर करें जी। कैसे पकड़ते हैं कलर वाली? ऐसे पकड़ते हैं। हाँ जी, ऐसे पकड़ते हैं। चलिए कलर करें जी। इसमें करेंगे, ब में। हाँ जी, करें। इसमें भी तो करें, यहाँ राउंड में भी। हाँ जी, अब मैं लगाती हूँ फैन। चलो जल्दी करो। ये देखें जी, हमारी ब की एक्टिविटी जो है वो जी। ये तो थी आज तक की वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।